बहुत ही आला खूबसूरत तरीन जानवर है। मेरे साथ मुर्तज़ा मौजूद है और फरीद भी मौजूद है। भाई आप भी हैं, आ गए हैं वीडियो में ना। ये बहुत ही आला तरीन जानवर। हाय बोलो हाय। मंडी सीन, मंडी का दूसरा पार्ट और ब्लॉग का। और मंडी की हर किसी की ख्वाहिश होती है कि मंडी में आए, ख़ासतौर से एक जो यूथ है, हमारी जनरेशन है, उसकी हर किसी, चाहे वो लड़के हों लड़कियों, सबकी शौक़ है। ये हम पता नहीं कौन सी फॉर्म में, ये इसका नाम नहीं पता, ये गुमनाम कोई गटरी फॉर्म है, लेकिन यहाँ तकरीबन जानवर वाइट है और आला जानवर है, आला। मस्ट कम एंड मस्ट विजिट। जा रहे हैं और बहुत ही आला जानवर हैं, बहुत जो पता लगे जानवर। हो उर्दू प्लस इंग्लिश, वाओ। यार ये मारेगा तो नहीं? ओए यार यार ये ये बचियाती चिड़चिड़ी क्यों होती है यार? ये बचियाती चिड़चिड़ी क्यों होती है? अबे फीमेल है ना, तो फीमेल तुम्हें पता है चिड़चिड़ी होती है। तुझे बड़ा एक्सपीरियंस है। मेरे पास आजा, इधर आजा मेरा बेटा। माशाल्लाह। चिड़चिड़े नहीं होते चलो भाई, मेल ज़्यादा चिड़चिड़े नहीं होते, लेकिन जब गुस्सा आता है ना तो उखाड़ के फेंक देते हैं। नहीं करो, छोड़ दो अबे। सुरमा वाला कैटल फार्म आला जानवरों के साथ, क्योंकि सुरमा वाला सस्ता है। अबे सर मारना जरा।
उसने मारा ना तो मेरी तो लगी। अरे हल्का सा तो, अरे हल्का सा, हाँ हल्का सा फरी। अच्छा आप देख रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम। आज मंडी का दूसरा दिन, आई मीन ब्लॉग का दूसरा दिन, और वो भी मंडी में। और आज इसके अलावा जिन जिन फार्म्स में कल हमने विज़िट किया था उसके अलावा वाले फार्म्स विज़िट करेंगे। उस दिन दोस्तों के साथ आया था, आज कज़न के साथ आया हूँ। मेरा कज़न है, भाई है साथ, और भी हैं यहाँ पर घूम रहे हैं। अनस है और सुहेब हैं, अम्माद हैं। तो इंशाल्लाह आगे चलते हैं। और ये तो जमाल है, इन लोग ने नहीं देखा था तो ये लोग देख लें। आगे चलते हैं तो नेक्स्ट उन व्लॉग्स उन कैटल्स में भी जाएंगे कि जहाँ पर हम नहीं गए थे। स्टे ट्यून्ड। बहुत मज़ा आ रहा है मंडी में, नो डाउट बेहतरीन जानवर हैं इस बार। और ख़ास तौर से कैटल के तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त जानवर हैं। इस वक्त हम लोग और आगे जा रहे हैं। लेट्स सी के जानवर मिलते हैं कि नहीं। सूरती बंद है, 3-4 फार्म अभी इस टाइम बंद है, तकरीबन 10:30 का टाइम है। 3-4 फार्म बंद है, पता नहीं क्यों बंद है, वो कब खुलेंगे। और ले लो तो इंशाल्लाह आगे जाते देखते हैं। अब वापस आफरीदी की तरफ जा रहे हैं क्योंकि इन लोगों ने नहीं देखा है, तो इन लोगों को दिखाते हैं। बाकी फिर देखते हैं। मज़े के जानवर है, बहुत ज़बरदस्त, आला बहुत खूबसूरत जानवर है। यहाँ से लेना हो तो ले लो, फ्री में। ये भाई फ्री में दे रहे हैं। अल सैयद डेयरी के मालिक, जिनको अल सैयद डेयरी का जो मैंने ब्लॉग बनाया था वो इनका डेयरी है। ये मेरे मामू का बेटा है। और इंशाल्लाह आगे जाते फिर पता लगेगा कि और कैसे जानवर। एट लास्ट फिर हम आफरीदी कैटल में आए हैं और सारे फार्म विज़िट करने के बाद कंक्लूड जो हुआ है ये हुआ है कि सबसे आला, सबसे अच्छे और बेहतरीन जानवर जो आफरीदी कैटल में है। और भी जगह है अच्छे हैं लेकिन कुछ हैं, लेकिन आफरीदी में ऑलमोस्ट जानवर बहुत अच्छे हैं और बहुत ही ज़बरदस्त जानवर हैं यहाँ पे। और बहुत तादाद में, यही नहीं कि तकरीबन सैकड़ों से ज़्यादा तादाद में, बहुत ही आला जानवर है। और मस्ट कम एंड मस्ट विजिट दीज कैटल फार्म्स। बहुत ज़बरदस्त मज़ा आया। और ये 2 सेशन में जाके कुछ फार्म्स कंप्लीट हुए हैं, मज़ीद फार्म्स हैं नहीं, और जो हैं तो उतने कुछ ख़ास जानवर नहीं है। तो बस इन फार्म्स की वीडियो है और बेहतरीन रहेगा। बहुत मज़ा आया और वीडियो का लास्ट है। और लोग चलते हैं अब घर की तरफ। इंशाल्लाह नेक्स्ट फिर किसी और जगह से विजिट होगा। स्टे ट्यून्ड। साथ